तो क्या आप मानुषी छिल्लर को जानते हो? अगर नहीं तो ये भारत की एक मॉडल है जो कि मिस वर्ल्ड बन चुकी है। और जब ये मिस वर्ल्ड बनी थी तब पाकिस्तान वाले कहने लगे थे कि पाकिस्तान के पास इंडिया से भी ज्यादा खूबसूरत लड़कियां हैं, बस वो बुर्का पहनती हैं। और ये बात जब इन्हें पता चली तो उन्होंने उसका जवाब देते हुए कहा कि इस स्टेज पर भी कई एक से एक खूबसूरत लड़कियां थी। मिस वर्ल्ड बस खूबसूरती के ऊपर नहीं, दुनिया भर में लाखों लड़कियां होंगी जो मुझसे ज्यादा खूबसूरत है, पर मिस वर्ल्ड वही बनता है जो खूबसूरत होने के साथ साथ स्मार्ट भी हो और वो हर एक लोगों को अच्छा मैसेज दे सके। मिस वर्ल्ड का दिल भी बहुत ही ज्यादा अच्छा होना चाहिए। मेरे साथ स्टेज पर जितनी लड़कियां थी सब की सब बस सुंदर नहीं बल्कि कैपेबल और टैलेंटेड थी। और इस जवाब के बाद पाकिस्तान की बोलती बंद हो गई।